Let's make tangy and spicy dragon chicken at home in just 30 minutes. इतनी ज़बरदस्त रेसिपी एक दफ़ा अगर आप ट्राई करेंगे तो you will get addicted to this recipe. Marinate your chicken strips with some garlic powder, black pepper, some salt, soya sauce, chili sauce, 1 egg white, some corn flour. Marinate for 15 minutes. Sauce के लिए 1 कप पानी में कुछ basic spices, ketchup, tomato paste, soya sauce, chili sauce, corn flour ऐड करके साइड पे रख दें. मैरिनेट किए हुए चिकन स्ट्रिप्स को आप शैलो फ्राई कर लें अंटिल गोल्डन ब्राउन. ड्रैगन चिकन को रेडी करने के लिए 1 टीस्पून गार्लिक को सौते करें अलॉन्ग विद सम चिली फ्लेक्स. अच्छी तरह से कलर निकालें. ऐड द फ्राइड चिकन, ऐड द प्रिपेयर्ड सॉस, थिक होने तक पका लें. गार्निश विद स्प्रिंग अनियंस एंड सेसमी सीड्स एंड एंजॉय.